ਨੋਟਬੰਦੀ ਦਾ ਅਸਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹਰ ਸਨਤ ਤੇ ਪੈ ਰਿਹਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਅਸਰ ਆ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ ਘਟਿਆ ਜਾਂ ਵਧਿਆ ਸੀ ਇਹ ਜਾਣਨ ਦੇ ਲਈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਇੱਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਬੁਟੀਕ ਚ ਆਏ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਸੀਮਾ ਮਾਨ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ੋਇਆ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਬੁਟੀਕ ਅਸੀਂ ਸੀਮਾ ਮਾਨ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆਂ ਕਿ ਕੀ ਕਾਰਨ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ ਵਧਿਆ ਜਾਂ ਘਟਿਆ ਮੈਮ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਰੈਵਨਿਊ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਵਧਿਆ ਜਾਂ ਘਟਿਆਗਾ ਹਮਾਰਾ ਰੈਵਨਿਊ ज़्यादातर लेस में गया है इसमें कोई बढ़ने का तो कोई स्कोप ही नहीं है क्योंकि जो लेबर क्लास हमारे लिए काम करती है उसको हम पूरा कैश दे ही नहीं पा रहे हैं हमारे पास कैश आ ही नहीं रहा है न्यू करेंसी जो कि अब हमने यूज़ करनी है तो हम फ्लो फिर उससे काम नहीं कर पा रहे हैं

पर मैंने उनसे अभी अभी बात की की है तो तो उनका भी काम ना रुके तो हम धीरे-धीरे इंस्टॉलमेंट में उनको कैश दे पा रहे हैं लोग की, लो की ने तो लोग की ने तो लो, ले ले लो, की लो का की ने, लो की ने तो लोग कर लो लो पैसे ले देने में आ, मना कर रहे हैं कि हम अभी आपको नहीं दे पाएंगे कैश वो चेक देने में इंटरेस्टेड हैं, पर चेक हम नहीं ले सकते क्योंकि अगर हमने चेक लिया तो हमारा सारा दिन बैंक में ही निकल जाएगा तो हमारे काम पे भी इस पर असर पड़ेगा पहले हमारा काम था वेडिंग सीजन में कि हम लेट नाइट भी काम करते थे और एक्स्ट्रा आर्स लगा लिया संडे लगा लिया हमने पर इस बार इतना काम ही नहीं है ऑर्डर भी नहीं आ रहे जो आ रहे हैं, रहे हैं, ले, आ रहे रहे है, रहे हैं हैं वो वो हम रेडी भी भी कर पर लोग लेने नहीं है ठीक को प्रधानमंत्री हमारी मोदी जी को एक ही रिक्वेस्ट है ये इस सारी सिचुएशन में हमारे लेबर को लेबर क्लास मिडिल क्लास इसी को ज़्यादा असर पड़ा है तो इसके लिए कुछ ऐसा प्लान निकालें कि उनका काम चलता रहे और उनका घर चलता रहे क्योंकि ज़्यादातर लेबर को कैश जो जाता है वो थोड़ा थोड़ा मिल पा रहा है जैसे कि एटीएम से भी हम दो हज़ार ही निकाल पा रहे हैं अगर हम उन थोड़ा बहुत डिपॉजिट करा रहे हैं चेक दे रहे हैं तो उनका थोड़ा थोड़ा अमाउंट निकल रहा है उसे कुछ भी नहीं हो पा रहा है

फ्यूचर में हम सोच रहे हैं कि सब करना पड़ेगा आपको लगता है कि जिनके पास ब्लैक मनी नहीं थी जिन्होंने को ब्लैक मनी नहीं थी उन्होंने भी मार पाएगी वैसे ही <laughs> क्योंकि हाँ, तो... हाँ जी बिल्कुल हुआ है ऐसा कि जिनके पास ब्लैक मनी नहीं थी वो इस सिचुएशन में अब अल्टीमेट वैसे ही निकल रहे हैं क्योंकि ज़्यादातर लेडीज़ के पास अपना एक अलग फिक्स डिपॉजिट होता है तो पहले तो वो हमें देके जाती थी कि आप थोड़ा थोड़ा रख लीजिए हमारे लिए पर जब से ये अनाउंस हुआ था कि आ, पुरानी करेंसी बंद हो गई है तो नेक्स्ट डे ही कुछ लेडीज ऐसी आई हैं जो कि कह रही हमारे आप पुरानी करेंसी दस हजार डिपोजिट कर ली फिफ्टी थाउजेंड तक वो कहती हैं कि हमारी डिपोजिट कर लीजिए तो हमने कहा कि हम कैसे रख सकते हैं क्योंकि तो, मतलब आ, तो ब्लैक मनी मतलब हाँ, <laughs> ये तो अब ब्लैक मनी में काउंट होगा तो हम ये नहीं रख पाएंगे अब ਤੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਵਹੀd ਨਿਕਾਲਨੇ ਕਾ ਆਪਣਾ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਹਮ ਅਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਤੇ ਵੀ ਵੱਡਾ ਅਸਰ ਆਗਾ ਸੀਮਾ ਮਾਨ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ 50% ਦੇ ਲਗਭਗ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਘਟਿਆਗਾ ਜੋ ਆਮਦਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ 50% ਘਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਰੀਥਿੰਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮਧ ਵਰਗ ਆ ਔਰ ਲੋਅਰ ਮੀਡਲ ਕਲਾਸ ਆ ਜਾਂ ਲੇਬਰ ਕਲਾਸ ਆ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨਾ ਆਉਣ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਗੁੰਜੀਤ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ এবੀਪੀ ਸੰਝਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ